सबसे बड़ी बात यह कि जो आप जो आप अदाद और शुमार आए पाकिस्तान की जो ग्रोथ रेट है वो तकरीबन छह फीसद जो रिकॉर्ड है तो कहने का मकसद यह कि जब इन्होंने साजिश करके हुकूमत कराई थी तब पाकिस्तान एक तरक्की के रास्ते पर निकल चुका था जब से ये हैं चोर रुपया तकरीबन एक सौ पंचानवे पे पहुंच गया स्टॉक से बैठ गई है महंगाई का हाल ये है कि आज वो किधर है वो किधर है वो मीडिया हाउस किधर है जो जाके जी बसमिल्रमी असलम मैं मोहसिन बिलाल पीटीआई ने सियालकोट में अपना पावर शो दिखाया वी एच सी सी टी आई ग्राउंड में पहले पीटीआई ने जलसे का जो है इंतज़ाम किया था लेकिन अदालत ने स्टे दिया इंतज़ामिया ने वहाँ जलसा करने की इजाज़त ना दी तो उसके बाद वीआईपी ग्राउंड है फैक्ट्री की उसमें जलसा हुआ जब इमरान ख़ान चेयरमैन पी टी आई सबक वज़र अजम तकरीर कर रहे थे तो तीन नौजवान बिल्कुल साहब के जहाँ पर स्टेज बनाया गया था उसके सामने लाइटिंग के लिए जो खम्बे लगाए गए थे वहाँ पर तीन नौजवान चढ़े उन्होंने इस चीज़ का भी जो है ख़्याल ना किया कि शायद उनके हाथ या पँव जख्मी हो जाएं पहले उन्होंने पाकिस्तान का झंडा पकड़ा फिर पीटीआई का झंडा पकड़ा और उसे लहराया और इमरान ख़ान ने उनकी तारीफ़ की और ये कहा कि ये वो लोग हैं जो कीमे वाले नान पर नहीं लाए गए ये जनून है जो यहाँ सर चढ़ कर बो रहा है सियालकोट में तो उनमें से एक तो आबाश था और एक जमीर है ज़मीर ख़ान वो हमारे साथ मौजूद है, है। ज़मीर आप कहाँ से आए जी वाईक सामकुम जी मैं स्वास्थ्य है और स्वास्थ्य का आराम से ताल्लुक़ रखता हूँ तो ज़मीर ये पहला जलसा है खान साहब का जिसमें आपने शिरकत की जी बिल्कुल ये पहला जलसा सैलकोट में एक मौका मिला आज इस जलसे में मैं हाज़िर हुआ उस तो जमीर क्या सोचा आपने यही सोचा आप लोगों ने खुद देख लिया इतना शो इतना लोग इकट्ठे हो गए हैं इधर के मुझे खुद समझ नहीं आ रहा कि मैंने अपनी आंखों से पहली दफ़ा इतना जोश और जज्बा इन लोगों का मैंने देखा है जो सर ज आपके दिल में क्या आई कि आपने खान साहब को क्या सरप्राइज़ देने हैं मैंने तो यही सरप्राइज देना है मुझे खुद कोई समझ नहीं आ रहा है कि जितने मुझे जुनून था कि मैं ऊपर चढ़ सकूं उधर खान सामने के सामने क्योंकि उधर मौका नहीं मिल रहा था स्टेज इस इस पे कंटेनर पे। अच्छा। तो उधर से मेरा जरा दूर था तो मुझे इतना जज्बा जज्बा आया कि मैं ऊपर चढ़ सकूं तो मैं भी खान के सामने फेस टू फेस खान साहब ने आपकी तारीफ भी की है जी बिल्कुल की है लेकिन टाइम मुझे कोई उस तरफ ध्यान ही नहीं था कि इतने लोग थे कि मैं किस किस को देखूँ अच्छा तो जमीर वो जो आपके साथ खड़े थे वो कहाँ से आए थे वो उनको मैं जानता हूँ पठान अलहमद से ही ताल्लुक रखते हैं अच्छा वो आपने एक जैसा ही ड्रेस पहना हुआ था एक जैसा ही पहना था वो अफगान का है हमारा भाई है अच्छा, उसको मैं जानता अच्छा जमीर साहब ये बताएं कि सवात में चले ये प्रैक्टिस जो आपने की है माशा वहाँ पर दरख्त ग्रीनरी सब्जा बहुत ज्यादा है तो पहाड़ भी हैं तो वहाँ से प्रैक्टिस आपकी काफ़ी ठीक है प्रैक्टिस वैसे ही किया है जंगल में जंगल में ही बड़ा हुआ हो बस पऊँ अपना हाथ दिखाइएगा कोई जख्मी वगैरह तो नहीं हुआ ये ज़रा सामने कीजिएगा जी वो ये वो हाथ हैं कि जब ये ऊपर हुए हैं तो आबला पाँ हैं जिसे हम कहते हैं कि पंजाबी चाले पड़ना ये इन हाथों में छाले पड़े हैं कि जिस जज्बे के तहत ये ऊपर चले पाऊँ भी जो है मेरे ख्याल में पाऊँ में भी आपके जो है वो शूज़ पहने हुए थे उस टाइम मुझे समझ नहीं कि शूज़ किधर रहेगा अच्छा शूज़ आपका मैंने सिर्फ ऊपर चढ़ना देखना है बस आप पता नहीं आप, आप यानी आपके शूज़ गायब हो गए गायब हो गया उधर ही चले गया। हम ये तो रिक्वेस्ट करेंगे अगर ये वीडियो जो जो देखेगा कि ज़मीर के जो शूज़ हैं वो उन्हें वापस कर दें अगर किसी को मिले पाऊ आपके जख्मी हुए नहीं नहीं पाओ सही है पाँव सीखे हाथ ज़ख्मी है जी बिल्कुल किसी मेहनत कश के हाथ जब हम देखते हैं तो उसकी मेहनत के जो है वो सबूत उसके हाथों पर ये जो चाले हैं वो पड़े होते हैं लेकिन ज़मीर ने जब वहाँ पर ऊपर चढ़े हैं और अपने जज्बे का अपने जनून का अपने पार्टी लीडर के सामने इजहार किया तो उन्होंने ये साबित किया कि जुनून है जज्बा है और जब जनून और जज्बा हो और जब लीडर को अपना जोशो खरोश दिखाना हो तो फिर बड़ी से बड़ी मुश्किल भी जो है वो इंसान झेल सकता है ज़मीन के ये जो हला हाथ हैं ये मुंह बोलता सबूत है ज़मीन का बेसिकली ताल्लुक़ जो है वो सवाद से है यहाँ पर हमने इनसे पूछा कि सियालकोट में क्या करते हैं तो इनका का कहना था कि सियालकोट में ये शटरिंग का काम करते हैं यानी मेहनत मजदूरी करने सवाद से यहाँ पर आए हैं इन्होंने ये कहा कि इमरान खान का जलसा था जलसे में शिरकत के लिए यहाँ पर पहुँचे दूर से खान साहब का चेहरा सही नज़र नहीं आ रहा था तो इसलिए वो करीब से देखने के लिए उन्होंने अपनी जान का रिस्क लिया और वो ऊपर चले लास्ट में ज़मीर बता दें कोई ऐसी बात जो आपके दिल में है जो पैगाम खान साहब तक पहुँचाना चाहते हैं मैं यही पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ खासकर सैलकोट के नौजवानों को खासकर पूरी दुनिया को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि इमरान खान की जैसा लीडर हमें दोबारा नहीं मिल सकता, ना मिलना है ना मिला था पहले इसका कदर करो और सपोर्ट करो तो पहले तो बाद में भी ऐसे रिस्क लेंगे आप इनशाला जब तक जिंदा हो जब तक मेरे रगो में है तब तक इस तरह जुर्म और इस्लामाबाद भी जाएंगे इस्लामाबाद इन शह जाएगा वादा किया है मैंने अच्छा जी और भी वहाँ भी इसी तरह का सरप्राइज़ देंगे इन मौका मिला तो इससे बेहतर कुछ करके दिखाऊंगे जी बिल्कुल ज़मीर ने यह कहा है कि इस्लामाबाद जाएंगे वो और इन्हें अगर मौक़ा मिला तो इस्लामाबाद से बेहतर भी कुछ करके दिखाएंगे लेकिन हमारी इस वीडियो के जरिए दरखास्त एक ये है कि ज़मीर ने कहा कि जब वो उस खम्बे पर बिजली के जहाँ पर लाइटिंग लगी हुई थी चल रहे थे तो इनके पाँव में शूज़ थे अब वो शूज़ कहीं पर खो गए हैं तो किसी को मिले तो ज़मीर का अपना एड्रेस किया यहाँ पर ताकि आपको जूते वहाँ पर पहुँचा दिए जाए बाहर वाले चना चौक मीन पार्क पार्कोट जी बाढ़ चना चौक गुलशन आबाद पार्क गुलशन इकबाल पार्क पसरू सियालकोट किसी से भी पूछ लें जी जमीर का ये एड्रेस है और किसी को भी इनके जूते मिले तो वो जूते वापस कर दें यकीन ये जोशो खरोश है और ये चीज़ें भी दिखाना हम मीडिया वालों का फ़र्ज़ होता है कुछ जी जी बोले इमरान खान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद इमरान खान जिंदाबाद इम्पोर्टेड हुकूमत इम्पोर्टेड हुकूमत पाकिस्तान जिंदाबाद बस वीडियो के जरिए दरखास्त ये है कि जमीर के जूते जो हमने एड्रेस बुलाया बताया है वहाँ तक बता दिए जाए मिल गए सलमान हाँ सलमान इकबाल अच्छा वो जो ए आर वाई वाले अच्छा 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 क्या कहना आप, आप भी वो हाथ पे थे वो जो खंबे पे चले नहीं कुछ कहना चाहते हैं अच्छा मैं एक नून लीग को पैगाम देना चाहता हूँ हाँ। नून लीग और स्पेशली पीपल्स पार्टी है। जो यार तो हम ना ज़मीर की बात कर रहे हैं जो ज़मीर ने अपना जज्बा दिखाया है ना हमने फोकस ये रखा हुआ है इसके अब जूते गुमोते हो गए हैं वो अब दंगे पहुंचे तो आपसे गुजारिश ये है हाँ गिफ्ट कर देना इससे एड्रेस पूछ लेना गिफ्ट करके हमें बता देना या आप फर दोस्त को बता देना आप दोस्त को बता देना हम फिर इन पर अलग से रिपोर्ट बुला देंगे अल्लाह हाफिज़